दोस्तों आप सभी ने वो कहावत तो जरूर सुनी होगी कि एक बिहारी 100 पर भारी। और आज मैं उस कहानी का जीता जागता परिणाम आपके सामने लेके आया हूँ। दोस्तों आजकल बिहार से लेके भारत के कई राज्यों में अमरजीत पासवान का नाम बहुत ही ज़्यादा सुर्खियों में है। और इस समय वह सुर्खियों में क्यों छाए हुए हैं इसका कारण तो आप सभी को पता होगा। अगर नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि अमरजीत पासवान इस समय अपने घर में एक हेलीकॉप्टर का निर्माण कर रहे हैं और उस हेलीकॉप्टर का निर्माण करने के बाद वह उस हेलीकॉप्टर को उड़ा के भी दिखाएंगे। और अपने द्वारा बनाए गए इस हेलीकॉप्टर की खास बात यह है कि अमरजीत का वह हेलीकॉप्टर बिना किसी डीजल या बिना किसी पेट्रोल से उड़ेगा। और उन्होंने लोगों के सामने यह दावा भी किया है कि वह इस हेलीकॉप्टर को लोगों के सामने बिना किसी डीजल या बिना किसी पेट्रोल के उड़ा कर भी दिखाएंगे। दोस्तों अमरजीत के इस दावे के बाद बहुत से लोग अमरजीत की आलोचना पर उतर आए, मगर मैं आपको इस वीडियो में अमरजीत के हेलीकॉप्टर के अलावा एक दो ऐसे देसी जुगाड़ दिखाऊंगा जिसे अमरजीत ने खुद अपनी मेहनत और अपने मन से बनाया है। और शायद आप अमरजीत के उन देसी आविष्कारों को देखकर शायद आप यह यकीन कर सकेंगे कि यह इंसान कुछ भी कर सकता है। मगर उससे पहले दोस्तों मेरा नाम है प्रांजुल और आप देख रहे हो निंजा वाइटल यूट्यूब चैनल। तो यार ज़्यादा सस्पेंस क्रिएट ना करते हुए इधर उधर से ठंड आओ और नजर डालो हमारी वीडियो पर। ये प्रेशर पंप है। ये प्रेशर पंप है जी। इसे आप बाइक मोटरसाइकिल भी धो सकते हैं और इसे 4 चक्का भी गाड़ी आप धो सकते हैं जी। इसे मोटरसाइकिल और 4 चक्का भी धो सकते हैं जी। इसमें कैसे इसको आपने बनाया है? ये अपने हाथ से बनाया है। ये क्या है ये वाला? ये फाइबर का शीशा है। फाइबर का शीशा में हमने इसको सेट किया जी। इसके अंदर आप पानी डालेंगे? जी जी जी। देखिए यहाँ पे कैमरा मैन जरा। तो देखा आप सभी ने अमरजीत का यह देसी आविष्कार जिसकी मदद से आप अपनी मोटरसाइकिल की धुलाई से लेकर अपने पेड़ पौधों को बहुत ही आसानी से पानी दे सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूं अमरजीत का दूसरा देसी जुगाड़। दोस्तों के आपको इनके कारनामे देखकर यह एहसास होता है कि यह एक बिना पढ़ा लिखा हुआ इंसान है। और इनके इन देसी जुगाड़ों को देखकर पढ़े लिखे इंसानों की भी सिट्टी पिट्टी गुल हो जाएगी। और इनके छोटे मोटे देसी जुगाड़ों को देखकर हमें यह तो पता चलता है कि इस इंसान के अंदर दिमाग की कोई भी कमी नहीं है। और अपने छोटे छोटे देसी जुगाड़ों के बाद अब आखिरकार अमरजीत पासवान अपने घर में एक हेलीकॉप्टर का निर्माण कर रहे हैं और धीरे धीरे वह अपने हेलीकॉप्टर का काम पूरा करते जा रहे हैं। उन्होंने अपने हेलीकॉप्टर का ढांचा बना लिया है और उसके बाद उसमें लाइट से लेकर बूफर और फिंगरप्रिंट से लेकर छोटे छोटे उपकरण भी लगा दिए हैं। और धीमे धीमे वह अपने हेलीकॉप्टर के काम को अंजाम देते हुए चले जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों जैसे जैसे अमरजीत पासवान का यह हेलीकॉप्टर बनता चला जा रहा है उसी तरीके से लोग उनका भरपूर मजाक भी उड़ा रहे हैं और उनकी जबरदस्त टांग खींच रहे हैं। और इसके अलावा अभी तक यूट्यूब पर न जाने कितनी ऐसी वीडियो अपलोड हो चुकी है जिसमें अमरजीत पासवान को अनपढ़ गवार से लेकर न जाने क्या क्या लोग बोलते हुए नजर आ रहे हैं। और इसके साथ ही उन लोगों ने यह भी दावा किया कि अमरजीत का बनाया हुआ यह हेलीकॉप्टर किसी भी कंडीशन में
नहीं उड़ेगा और उनकी ये मेहनत पूरी बर्बाद चली जाएगी। तो मेरे भाई, मैं आप सभी को यह बता दूं कि एक बिना पढ़ा लिखा इंसान जिसने आज तक कभी क्लास का मुंह तक नहीं देखा और आज वही इंसान एक हेलीकॉप्टर बनाने की दम रखता है और उसे उड़ाने का भी दावा करता है, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। और किसी कारणवश अगर अमरजीत का बनाया हुआ यह हेलीकॉप्टर ना भी उड़ पाया, तब भी हमें उनके हौसले को सलाम करना चाहिए और उनकी दिन रात की मेहनत को हमें सम्मान करना चाहिए, क्योंकि उनके हेलीकॉप्टर बनाने से केवल अमरजीत का ही नहीं बल्कि पूरे बिहार से लेके हमारे पूरे भारत का नाम रोशन होगा। और आज हमारा भारत टेक्नोलॉजी में पीछे और चीन, जापान, अमेरिका जैसे देश टेक्नोलॉजी के मसीहा क्यों हैं? क्योंकि हमारे भारत में टेक्नोलॉजी क्षेत्र को इतना ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता और हमारी पढ़ाई भी वही पढ़ाई है जो हमारे दादा परदादा पढ़ा करते थे और हमारे आसपास का माहौल भी इतना ज़्यादा बुरा है कि हम चाह कर भी कुछ भी क्रिएटिव नहीं कर सकते क्योंकि लोग करने नहीं देंगे। मगर चीन, जापान और अमेरिका जैसे देशों में ऐसा नहीं है। वहाँ के बच्चों को वो शिक्षा दी जाती है जो उनके बच्चों को ज़रूरत होती है और वहाँ के बच्चों को उनके एरिया ऑफ इंटरेस्ट को देखते हुए उनको एक अच्छी शिक्षा प्रदान की जाती है। और उन देशों में टेक्नोलॉजी को लेकर उनकी सरकारें भी बहुत ही ज़्यादा सक्रिय रहती हैं और अच्छा खासा रुपए भी प्रदान करती हैं। इसके अलावा वहाँ पर लोग एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और उनके हुनर की तारीफ करके उनको मोटिवेट भी करते रहते हैं। और उसी तरीके से जब आज अमरजीत पासवान एक हेलीकॉप्टर बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो यहाँ के लोग उनकी जमकर आलोचना कर रहे हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि उसकी जगह हम सभी को अमरजीत के ना पढ़े लिखे होने के बावजूद भी उनके इस कारनामे को देख के हम सभी को अमरजीत पासवान को बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करना चाहिए, क्योंकि उनका यह काम बहुत ही ज़्यादा काबिले तारीफ है। क्योंकि उनका ऐसा काम हम सभी करना तो छोड़िए, हम सभी कभी ऐसा सपने में भी नहीं सोच सकते। तो यार बस आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को हमारी ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी और आप सभी को हमारी ये वीडियो वाकई पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलो, क्योंकि मैं अपने इस चैनल में एक से एक इंटरेस्टिंग वीडियो ला के आप सभी को इंटरटेन करता रहता हूँ।